वाहे जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते वाहिगुरु जी का खालसा जी वाहर जी जे जो चार होते हैं। जी। युग बी के हिसाब से ठीक है या नहीं चार युग जी जो बाहर चार युग हैं। जी बाहर चार युग होते ही नहीं है जी पूरे कैसे करोगे चार युग बाहर युग कहते है समय को जी समय <Somha> कितना बीत <वीद> गया जी <persone> पहले हम इसे घड़ियों में नापते हैं फिर घंटों में नापते हैं जी फिर दिनों में फिर हफ्तों में फिर महीनों में फिर सालों में जी सालों के बाद सदियां सदियों के बाद सीधा हम जुग कहते हैं जी ऐसा ही करते हैं बिल्कुल बाहर काल हो जुग कहते हैं समय को समय समा कहते हैं काल को जी कितना काल बीत गया कितने काल कितने वर्ष बीत गए जी बाहर तीन ही काल चलते हैं जी जैसे तो बीत गया जी वर्तमान काल जो चल रहा है जी भविष्य काल जो आने वाला है बिल्कुल यही तीन काल है जी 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 तो चौथा काल फिर कौन सा है यहाँ पे ये यह बताएं जी चौथा काल कोई तो होना चाहिए नहीं बाहर तो नहीं है फिर यही तो बात है फिर अगर चौथा जुग भी इनका माया में है जी। जी। अगर ये बात सही है। जी। तो जहाँ पे ये बिल्कुल माया नहीं होती जब आकारे ये कुछ ना दृष्टिता जी अरबद नरबद कारा। जी धर्म न गना हुक्म अपारा जी जी ना दिन रैन ना चंद ना सूरज सुन समाध लगाएगा जी वो भी एक समा है जी वो भी तो है बिल्कुल बिल्कुल वो वो है जी वो फिर पांचवा हो गया बिल्कुल उसका नाम बताये क्या है जी कोई तो होना चाहिए वो भी तो समा बता रखा है ना गुरानी ने वो समा कौन सा है उस समय का नाम क्या है जी असल में गुरवाणी के अनुसार जो बात प्रैक्टिकली है सत्युग यहाँ होता ही नहीं जी और ये बात जो कही है भक्तों ने इसको गुरबाणी के अंदर ऐसे कहा है वो कहते हैं गुप्ते भूजे जी जुग चतवारे जी घट कट वर्ते उधर मुजारे जी घट के अंदर हृदय के अंदर की तुम्हारी अवस्था चेंज होगी जी चार युग अब तो बाजार तो होगी ना बिल्कुल इन्होंने बाहर बुना रखे हैं तीन जी चौथा बताते नहीं हैं जी। और इसके लिए एक वाणी भी यूज करते हैं वाणी भी पढ़ते हैं छोटी सी उसको ये पढ़ते हैं जैसे युग में प्रहलादा पयो पर जी त्रेते में फिर रामा जी वो तो कहते हैं ये देखो जी प्रहलाद जी जो है वो सत युग में हुए हैं जी वो बात जो कह रहे हैं उसको तो समझ लो पहले जी वाणी ने वहां पे बात कही है जैसे ये वो राम की जो पूजा करते हैं ना जी ये कहते हैं इसी राम की भक्ति है जी वो कहते हैं इसी राम की भक्ति की है उन्होंने यही राम है वो परमेश्वर राम है जो चौथा राम है ना जो वाणी से परे है जी। वो उसको यही राम बताना चाहते हैं जिसको रामचंद्र का है जी भक्तों ने उनकी वो बात काटी है उनको दलील के साथ वो कहते हैं जो ध्रुव जी है प्रहलाद जी है वो पहले के हैं जी रामचंद्र तो बाद में पैदा हुआ बिल्कुल जो व्यक्ति बाद में पैदा हुआ उसकी पूजा कोई उसके जन्म से पहले कैसे कर लेगा जी वो बात काटी है की ध्रुव और प्रहलाद युगों तो में लिख रखे हैं जी पंडित कहता हैं जी ठीक है जी वो कहते हैं फिर रामचंद्र की पूजा कैसे कर लेंगे रामचंद्र तो त्रेके में पैदा हुआ बिल्कुल इसका मतलब है जो राम की भक्ति वो कर रहे हैं ना जी वो राम कोई और है जी सवाल खड़ा कर दिया बिल्कुल बूझ लो कोई समझ लो जी जिसने बुझा उसने समझ लिया उसने कह दिया कि सब है घट राम बोल रहा है वो राम तुम्हारे अंदर है घट के अंदर वो ही बोल रहा है जी जी उसने बात बुझ ली अब ये भी बात समझने की होगी चार युगों की जी और नानक जी एक वाणी है जी नानक मेर शरीर का जी एक रथ एक रथ जी आपके पास है ये वाणी जी जी निकाल लो इसको जी चार सो सत्तर अंग पे है ये, जी, दार्ज चार सो सत्तर अंग पे है ये। जी, जी, तो लोक महल्ला पहला जी अब इनके बूझने हमने चार युग किसी गुरमुख बूझे जुग, जुग चतवार जी ये भुजने की बात है समझने की बात है जी बुझेगा कौन इस बात को ये बात तो बुझने की होगी अब ये चार जो बाहर तो रहे नहीं जी तो बात तो समझने की होगी बुझार हो तो होगी ये तो बिल्कुल बुझेगा कौन बुझे ज्ञानी इसको बुझेगा कोई ज्ञानी ज्ञानवान बिल्कुल ये कैसे पूछ लेंगे ये तो हिंदू जी तुर्कु का ना तो मुसलमानों ने चोट की इनकी इस बात पे जी ना इन्होंने की ये तो अंतर है ही बिल्कुल वो कैसे कर तो लेते आंखें गए जी ये तो दो आंख वाला करेगा कोई बिल्कुल बिल्कुल वाणिया ऐसे नहीं लिखती है जी वाणियों के बड़े मतलब है जी बड़े गहरे भाव है वाणियों के बिल्कुल वो कहते हैं नानक मेर शरीर का जी मेर कहते हैं ऊंचे को जी अब सारी यूनियो में से जी कितनी जूने है जी जो मनुख जूनी है जी ये सबसे ऊंची है बिल्कुल मेर शरीर का ये जो मेर की तरह शरीर है ना जी बड़ी जूने नीचे से आके ऊपर तक आके अब मिला ये जी एक रथ जी एक तो इसका रथ है जी रथ कहते हैं पहले जैसे गड्ढा होता है ना जी जी रेड़ा जिसको कह देते हैं घोड़ा गाड़ी या बैलगाड़ी जी अब उसको गाड़ी कहना शुरू कर दिया पहले घोड़े होते थे उसमें उसको रथ कहते थे रथ जी जी वो कहते हैं एक तो रथ है जी मेरे शरीर का जी एक रथ वाह चलाने वाला है अब रथ अकेला तो चलता नहीं है बिल्कुल चलाने वाला चाहिए जी अब रथ क्या है रथ वाह क्या है जी रथ तो है शरीर जी ये जो बाहर हमारा पांच तत्वों की देही है जी अंदर आत्मा शरीर है जी है हमारी जी और उसको चलाने वाला जो पीछे बैठा स्वाद ले रहा है वो रसवा है जी चल तो उसकी मर्जी से रहा चार है इच्छा से चल रहा है बिल्कुल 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 चल कहां पड़ेगा ये अब बैल गाड़ी के अंदर बैल है जी घोड़ा गाड़ी के अंदर घोड़ा है जी तभी चल रही है वो बिल्कुल घोड़ा गाड़ी खुद से तो चलती नहीं अगर घोड़ा निकाल दो बिल्कुल बिल्कुल लेकिन हमने घोड़े का नाम छोड़ रखा है बैल का नाम छोड़ रखा है जी हम कहते हैं जी रथ चला जा रहा था जी रथ कहाँ चला जा रहा था घोड़ा उसको खींच के लेके जा रहा था बिल्कुल इसीलिए हम कहते हैं रथ कुछ नहीं है जी ये शरीर कुछ नहीं है ये कर देगा इसीलिए भक्तों ने छोड़ दिया जी हमने बाहर इनकी जो विद्या पढ़ रखी है उसमें ये कहते हैं टांगा जाता हुआ देखा मैंने टांगा भाई अकेले चल रहा था घोड़ा कहाँ गया जी ये आधी भाषा है इनकी पूरा नहीं बोल पाते ये जी क्या विद्या पढ़ रखी है इसीलिए भक्तों ने कहा पाप पुण्य हमारे बस नहीं।, नहीं जी रथ क्या कर लेगा जी घोड़ा उसको खींच के लेके जा रहा है जी ले जाने वाला दिख नहीं रहा जी और घोड़े का क्या पता किस तरफ ले जाके वो किसी के ऊपर चढ़ा दे बिल्कुल, बिल्कुल। रथ को जी तो रथ को पाप लगेगा जी नहीं फिर चलाने वाला नहीं दिखता उनको। जी वो कहते हैं एक रथ है एक रथ वाह है जी जुग जुग फेर बटाई जी ज्ञानी बुझे ताहे बिल्कुल इस बात को कोई ज्ञानी बुझेगा अब जी अब इनका जैसे मारकंडा ऋषि है जी अब हर एक जुग के अंदर जी रथ बटता रहा है जी सत युग में रथ और था जी जुग जुग फेर बताइए है ना जी जी ये बटता है बदलता है रथ जी सत्युग के अंदर भी ऐसे ही शरीर है जी द्वापर के अंदर भी जो इनके सतयुग कल युग है जी उसके अंदर भी ऐसे ही शरीर है जी त्रेते में भी द्वापर में भी और कल युग में भी जी तो फिर रथ तो भाई बताना है ब, बता क्यों नहीं है, चेंज क्यों नहीं हुआ ये जी जबकि जुगो के अंदर चेंज होता है जी नानक जी ने लिख रखा है जी इनका मारगंडा ऋषि है जी उसकी ये चार जुगो की आयु बताते हैं। जी बताते हैं ना बिल्कुल। उसका रथ क्यों नहीं बता जी उसके पास रथ एक ही है रथ क्यों नहीं चेंज हुआ चेंज होना चाहिए था बिल्कुल वहां पे हो नहीं रहा जी दूसरा इनका जो मंदोदरी है जी। जी जी। जो रावण की पत्नी उसका नाम मंदोदरी मंदोदरी था ना? है। वो जब अब राम हुआ त्रेपे में जी पांडव और कृष्ण हुए दो अपर में जी जब वो भीम की इन्होंने कहानी बना रखी है जब वो हाथी फेंकता है ना ऊपर को जी मंदोदरी बैठी देख रही है वो कहती है ये क्या वो कहते हैं है उड़ रहे हैं आसमान में जी तो कहती है कौन फेक रहा वो कहते हैं एक भीम नाम का योद्धा है वो ऐसा कर रहा है जी मंदोदरी कहती है कि मेरे को ऐसे शूरवीर के दर्शन करने हैं जी जाती हर भीम से मिलती है जी अब जो मंदोदरी है वो त्रेटे में भी है जी। त्रेते में तो थी रामचंद्र तो त्रेते में हुआ बिल्कुल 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 अब भीम द्वापर में हुआ वो मंदोदरी द्वापर में जिंदा है जी उसका रथ क्यों नहीं बता भाई जी सवाल है हमारा आप प्रश्न दे दो जी जी करके दे देंगे दे गुरु लोग तो बने बैठे पता चल जाएगा कितने ज्ञान के मालिक हैं जी संत बने बैठे हैं जी मंदोदरी है जी रथ तो चेंज नहीं हुआ बिल्कुल जटे हुए दूसरा वो कौन है जो, जो इनको बताता है जाके पे। जी, रिच, रिच के जैसा है जो जी। जी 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 जी। रिच के है जो? वो त्रेपे में भी है द्वापर में भी है जी रामचंद्र के साथ था वो जी और द्वापर में भी है जी उसका रथ क्यों नहीं चाहिए जी इसका मतलब है इन्होंने जो सतयुग कल त्रेता त्रेता बाण बना रखे हैं बाहर ये झूठ है इनका बिलकुल युगों के अंदर रथ चेंज होते हैं अब ये वाणी पता चलेगा रविदास जी की है। जी जब कहते हैं ना सत युग सत तेता जगी जी है ये बाणी आपके पास जी अंग नंबर तीन सौ छियालीस पे है तीन सौ छियालीस आ गई ना वाणी रविदास जी की जी अब इस वाणी को पढ़िए जी, जी सात सात पूजा चार सात सात। जी सत सतयुग वो होता है जहाँ पे सिर्फ सत्य सत है जी कहने का पाप है ज्योत है जी माया नहीं है जी वो सतयुग है जी सतयुग के अंदर सभी के अंदर सत्य सत्य है जी झूठ किसी के अंदर नहीं है उसको कहते हैं सत्थ्युक। इनके सत्थ्युक के अंदर बड़े बड़े राक्षस हुए हैं जी झगड़ा किसके लिए है माया के लिए बिल्कुल तो फिर सत्युग का हो गए थे जी नहीं वही कुछ सतयुग पे हो रहा है वही कुछ आज हो रहा है जी दोपहर के अंदर जी के अंदर इनका जो युधिष्ठिर है जी अपनी पत्नी को जुए में हारता है जी आज कोई करके दिखा दे अपनी पत्नी को जुए में हार के दिखा दे वकील खुद खड़े होंगे फ्री केस लड़ने के लिए बिल्कुल द्वापर से अच्छा तो आज है बिल्कुल कलजुग अच्छा है या वो अच्छा था कलजुग अच्छा है फिर वहां पे जो भक्त को भक्ति करने से रोका जा रहा है प्रहलाद को जी आज कोई भक्ति करना चाहे कोई रोकेगा जी नहीं देखो सब युग से अच्छा तो आज टाइम है बिल्कुल बातें की करते हैं ये पहले दिमाग अपना चला लें खोपड़ी को खोले पहले जी जिसमें सारा दिन बैठे रहते हैं जी भक्ति इसको छोड़ने के बाद शुरू होती है बिल्कुल है दस मतवार खुल से मिलती है सो जी समझ जी वो सब के बंद पड़े हैं जी खोपड़ियों बैठ के बातें करते हैं जी सत्युग सत जी तेता जगी जी तेते के अंदर है। जब सत्युग है वो सत उसी को सतलो का उसी को सत युग का, का है वो समा है वहाँ पे सती सत है जी झूठ है नहीं बिल्कुल तेता जगी जी अब इसको तेता क्यों कहा यहाँ पे आके जब तेता इसकी जगी किया है। जगी है सुरत जी जब मन बिल्कुल शांत है हिवाकर बना हुआ इच्छा कोई नहीं है जी, माया के अंदर है। जी तब ये अपे में अपना आप समाया हुआ है जी जब थोड़ी सी जागती है ना कुछ की जाग आई जी जिनके सुरत जाग गई बाहर मुखी हो गई जी बाहर को देखना शुरू कर दिया जी बाहर गया है? बाहर है माया जी जब बाहर को जगी जी अब त्रेता है ये जी अब इसको त्रेता क्यों कहते हैं यहाँ पे आके तीन हो जाते हैं जी एक तो वो रहे सच खंड वाले हैं जो जी जिनकी सूरत जागी नहीं जी वो वैसे के वैसे ही हैं एक तो वो हो गए जी एक एक की सूरत जागा ही एक हो गया जी अब बीच में क्या बीच में त्रेड़ जी तीसरी जी शीशे के बी, शीशा बीच में से टूट गया जी एक टुकड़ा ऊपर है एक टुकड़ा नीचे है जी संसारी लोगों के लिए वो दो है भक्तों के लिए तीन है जी बीच में त्रेड है एक तीसरी बिल्कुल वो ट्रेड ही हमें भरनी है वो भ्रम की ट्रेड है हमारे बीच और उसके बीच जी और कुछ भी नहीं है वो भ्रम जिस दिन खत्म हो गया जी खत्म एक ही हो जाता है ये जी अब तीन हो गए ये जी एक एक की सूरत जागी नहीं जी कुछ की सूरत जी ये हो गए जी अलग अलग हो गए जी अब उनका जिनकी सूर्त जागी नहीं है उन्होंने यहाँ पे जो ये दिख रहा है ये आकार बनाया इसके लिए ये हॉस्पिटल बनाया इन लोगों के लिए जी यहाँ पे आके अपना इलाज करके ठीक होना ना। जी यहाँ पे इनका उपचार हो रहा है जी जिनकी सूरत जाग गई उनको समझा के ज्ञान देके वापस लेके जानेगी अपने घर के वापस आ जाए जी इनको वापस लेके जाए ना अब उन्होंने ज्ञान दे के ताकि समझ आ जाए ज्ञान ले ले समझ ले बात क्या है? जी इनके लिए बना हुआ है द्वापर पूजा चार जी तो ये सृष्टि का चल पड़ा ना जी अब आ गया द्वापर जी पुर कहते हैं शहर को पुरी को जैसे ब्रह्मपुरी शिवपुरी पूरी लगता है ना लग पीछे बिल्कुल तो पुर कहते हैं जब माता का गर्भ है ना जी वहाँ पे दो पूरे एक साथ हैं जी माता का भी शरीर है जी इसका भी शरीर बन रहा है जी वहाँ पे दो आत्माएं एक साथ हैं जी इसलिए उसे दुआपुर कहा है दुआपुर जी दो पूरे एक साथ है वहां पे जी और दूसरा पर लगता है इसको पर जी पर क्या लगता है इसका शरीर पैदा हो रहा है मन है ना जो ये। जो तो थोड़ी जागी थी वो मन अब शरीर धारण कर रहा है बीच में से तो निकल के मन अपना दूसरी तरफ जुड़ के शरीर बना रहा है जी डोपर पूजा चार दोप्पर के अंदर क्या अवस्था है इसकी देखो पहले ये सती सत था जी सत्यो के अंदर जी त्रे के अंदर इसकी इच्छा जना की है जी इच्छा पैदा हो गई जी रथ चेंज हो गया जी वहां पे का सत्य स्वरूप था जी इच्छा पैदा होगी गई जी रथ चेंज हो गया अब इसका शरीर देह इसकी कुछ और है जी डर के अंदर देही दे फिर चेंज हो रही है जी डर के अंदर फिर देही चेंज हो रही है मन शरीर धारण कर रहा है रथ फिर चेंज हो गया बिल्कुल जब वहां से चला इसकी दही कुछ और थी जी त्रेते में दही कुछ और है बिल्कुल अब द्वापर के अंदर दही कुछ और है जी कर्जुग के अंदर ज्ञान लेके दही फिर वैसी करनी है हो गए चार युगों में दही चेंज बिल्कुल रथ ना। बिल्कुल बिल्कुल। वो बताए कैसे बताते हैं। जी द्वापर पूजा चार जी पूजा क्या है द्वपर के अंदर जी पूजा कहते हैं भेंट कर देना जी अपना आपा इतने भेंट कर रखा है जी शब्द गुरु के साथ जुड़ा हुआ बिल्कुल अपने जो मूल है ना जी शब्द गुरु के साथ कह दिया मूल के साथ जी बिल्कुल जुड़ा हुआ है ये जी बा जो शब्द वहां से विचार अंतरात्मा की सुन रही है वैसे वैसे सुन के शरीर बनाया जा रहा है जी वरना माता के गर्भ के अंदर इतनी गर्मी होती है जी खाना पीना जो भी वो खाती है सारा हजम होता है वहाँ पे गलता है अग्नि के साथ जी लेकिन इसका शरीर वहाँ पे बनता है अग्नि में भी बच रहा है ये जी वो बचाने वाला कौन है जी जी इसका ध्यान अपने मूल के अंदर ही समाया हुआ है बाहर मुखी नहीं है बिल्कुल सब वो ही इसका आत्मसमर्पण है वही इसकी पूजा है जो अपर के अंदर जी लेकिन वहाँ पे इसका तप जो उल्टा है जी मात गर्भ में उद तप करते जी माता के गर्भ में तेरा जो तप था वो उल्टा था जी उल्टा कैसे था वहां पे इसकी जो शरीर बनाने में लगे हुए है इसकी इच्छा है जो शरीर की है कि मेरे को शरीर मिले बाहर जाके मैं ज्ञान सुन के अपनी दोबारा घर जा सकू जी अपनी मंजिल तय कर सकू जी इसकी लिव है जो वहाँ पे शरीर बनाने में लगी हुई है जुड़ी हुई है जी मा, वो उल्टा है नाम से उल्टा तप वहां नाम की नहीं है जी पे शरीर उल्टा तप है जी पूजा चार द्वापर के अंदर शरीर बनाने में इसका ध्यान लगा हुआ वहां पे शरीर बना रहा है वो है द्वापर जी वहां पे किसका जन्म हुआ कृष्ण का जी कृष्ण द्वापर में है ना बिल्कुल जन्म जन्म की इस मन को मल की काला हुआ श्या बिल्कुल बिल्कुल मनी काला है मनी को सफेद करना ज्ञान लेके जी वही पे कृष्ण का जन्म हो रहा है मन पैदा हुआ वहां पे जी उसको कहते हैं द्वापर जी तीन युग जी तीनों दृढ़े जी ते तीर जुग है तीनों को दृढ़ कर लो समझ लो दृढ़ करना समझना है अच्छे से जी गहरे से तो के की बात है क्या जी तीन दृढ़ कल केवल नाम अदा, अदार, जी नाम सिर्फ कल युग के अंदर होता है जी जो कहते हैं चारों युगों में नाम है जी वो तो झूठ ही बोलते हैं फिर और नाम को मम्मे को अंकड़ नहीं है यहां जी ये बात का ध्यान रखना वो नाम है जो जी जी वो और है जी तत्व है जी वो तत्व है बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे मम्मे नहीं है जी जो ज्ञान है सिर्फ कल युग में आधार है ये जी यहाँ पे लेना ये कल युग से जो ले लेगा उसका उधार है यानी आपका कहने का भाव के जो नाम लिखा हुआ है माँ को छोटे ऊ की मात्रा नहीं है माँ को छोटे ऊ की मात्रा नहीं है जी जी ठीक है जी।, नाम है जी जी बिल्कुल ठीक ये सिर्फ इस युग में होता है जो चारों युगों में नाम लिए जाते हैं बिल्कुल ही भक्तों ने तो बिल्कुल ही का सरासरी झूठ बोलते हैं जी पाशा कहते हैं एक कड़ी ना मिलते जी ता कल युग होता जी कल युग वो है जो हमारे अंदर कल्पना चलती रहती है हम कहते ना क्यूँ कल्पे जा रहा है जो होना हो जाएगा जी वो कल्पना ही कल है जी जब कल्पना बंद होगी तभी अपने समाया हुआ तब सतु है बिल्कुल जब सट के साथ तब इसको कैसे कल कह है सकते हैं हम जी जी सत्य साथ जुड़ा हुआ कल युग नहीं कह सकते वो है जी झूठ के साथ जुड़ा हुआ है तब झूठ का युग है माया का युग है कल है जी कल्पना ही इसका काल है कल्पना ही कल युग है जी जी पार कैसे पाई बोरे मोसों को ना कहे समझाए आगे नहीं है, तीन युगो भी करेंगे और पार कैसे पाए बोरे जी तो मोसो को ना कहे समझाए जी समझा कर तो कोई भी नहीं कहता रविदास जी कहते हैं जी समझा रहा है कोई कोई नहीं समझा रहा क्योंकि पहले कबीर जी को माला पकड़ा दी ना उन्होंने पकड़ दी बाद में उन्होंने कह दिया कि ये सारे ठग हैं जी हर के संत में आखी है बनारस के ठग जी बनारस के ठग हैं जी रविदास जी इसलिए कहते हैं कि भले समझाओ आज बैठ जाओ चार जुगो की व्याख्या करो तो उन्होंने चार जुग बाहर बना रखे है जी पहले मेरे को समझाओ मेरे को पार कैसे करोगे माला से पार हो जाएगा कोई जी नहीं माड़ा देखे पार कैसे करोगे पहले वो समझाओ माड़ा अगर घुमाने से ऐसा हो जाता है जी साइकिल के चक्के को बांध लो ज़्यादा घूम लेगी जी गाड़ी के टायर को बांध लो जी आज तो माड़ा घुमाने के बहुत से तरीके हैं बिल्कुल बिल्कुल हाथ से घुमाने को जरूरी थोड़ी है जी अगर हाथ से घुमानी जरूरी है तो फिर मन को घुमाओ घुमानी तो मन को चाहिए ना शरीर साथ जाएगा ना गाड़ी साथ जाएगी बिल्कुल अगर गाड़ी साथ नहीं जाएगी शरीर कौन सा साथ जाएगा तो शरीर की घुमाई का फायदा फिर तो मन को घुमाओ भाई जी मन की माला फिरो फिर फिर माला का मतलब क्या है बिल्कुल कंठी कंठ काठ की डारी प्रभ की क्रिया कछु बचारी जी कंठ की ले ली माला कंठी में डाल ली गले में जी लकड़ की माला लेके जी प्रभ की क्रिया ना कछु बचारी प्रभ की क्या क्रिया थी वो तो पहचान ही नहीं बिल्कुल जुड़ना है जी करनी है आत्मा ने जी हमारा का फायदा क्या कोई फायदा नहीं बनारस के ठग वो कहते हैं रविदास जी के मेरे को को ना समझा समझाओ जी जी ठीक है जी जी आगे बस है? जी ये वाणी फिर कभी करेंगे वाणी लंबी है ये जी जी वाणी फिर कभी करेंगे यही हमारा यही सवाल था ना जी चार जुगो का जी कि क्या है जी समझा देंगे ये गुरु लोग क्या है ठीक है वाह जी खालसा जी जी की फतेह वाहे जी का